बढ़ुछि बर्ड फ्लू भय चिकेन खाइबा होई पारे काल पिपिली परे एबे केन्द्रापड़ा रे बर्ड फ्लू आतंक संक्रमण नहीं नमूना परीक्षा पर यह स्पष्ट होईछि। केन्द्रापड़ा जिला डेराबिस ब्लॉक एंडर नरसिंहपुर बालिया लक्ष्मीनारायणपुर और गोलरहाट अंचल में कुकुड़ा मरुवा नहीं सूचना मिलता। पुड़ा पुड़ा मला कुकुड़ा को चाषी मैंने बस्तार भरी नाल और रास्ता कड़े फोपाड़ी अभियोग होता। तेणु पशु संपद विभाग पक्षर कुकुड़ा मानकर रक्त नमूना संग्रह करा जाई परीक्षा निमंते पठा जाइतिला। परे यह बर्ड फ्लू संक्रमण भाव चिन्हट होगा पर जनस्वास्थ्य विभाग और पशु संपद विभाग यह अंचल में सचेतनता कार्यक्रम जारी रखिछन्ति। तेबे यह अंचल को कटक जिला महांगा निश्चन कोइली जाजपुर बड़चणा संजोग करुथिबारु बर्ड फ्लू यह सब अंचल को व्यापिथिबा नै आशंका करुछि विभाग। तेणु सतर्क रहिबा सहित चिकेन खाइबा ठारू दूरे रहिबा पई दिया जाउछि परामर्श। ब्यूरो रिपोर्ट द क्विवर। भारतर एकमात्र परीक्षित बायोसार पृथ्वी प्रो माटी को रखे सुस्थ दिए नुआ जीवन। धान पनीपरिबा और डाली जातीय फसल पाई लाभदायक अमल बढ़ाए रोग कमाए। आज ही जमी रे प्रयोग करंतु। राज्यर प्रत्येक जिला और ब्लॉक पाई आमे डिस्ट्रीब्यूटर और डीलर नेउछु। जोगाजोग पाई 9937054201 नंबर को डायल करंतु।